इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज हम कर रहे हैं हेड मसाज भाई का। हेड मसाज से क्या होता है कि पूरा रिलैक्स मिलता है। देख सकते हैं भाई का हेड मसाज करने का तरीका आप देख सकते हैं। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिएगा, सब्सक्राइब तो करना भूलिएगा मत। देख सकते हैं कभी भी हेड मसाज आप कर रहे हैं तो बस करने का तरीका आपको मालूम होना चाहिए कि हमें हेड मसाज कैसे करते हैं और कैसे करना चाहिए। भाई को बहुत आनंद मिल रहा है हेड मसाज कराकर। हम हल्के से बॉडी को भी मसाज कर लेंगे। क्या होता है कि पूरा बॉडी को रिलैक्स देता है हमें। देख सकते हैं तरीका। अब इसके बाद हमें क्या करना है, हेड मसाज को मशीन से करेंगे। ये मशीन क्या करता है कि हमारा माइंड को वाइब्रेशन वाला मशीन है, माइंड को रिलैक्स होता है और आनंद भी बहुत ज़्यादा मिलता है। देख सकते हैं भाई को कितना अच्छा लग रहा है। देख सकते हैं भाई का हेड मसाज बहुत रिलैक्स मिलता है ये मसाज करने से।
अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब करना भूलिएगा मत। और ज़्यादा से ज़्यादा आप हो सके